Assalamualaikum. Beta, in this video lecture I will deliver another chapter of the ENT series of lectures of the larynx and trachea. It is the symptoms of the laryngeal diseases. larynx में बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, बहुत सारी पैथोलॉजीज हो सकती हैं जिसकी वजह से सिम्टम्स आते हैं larynx के, और वो जनरल सिम्टम्स हम डिस्कस करते हैं. जनरल सिम्टम्स बेटा जो larynx से हो सकते हैं वो हॉर्सनेस, स्ट्राइडर, सांस लेने में तकलीफ दैट इज़ डिस्निया, larynx के रीजन में पेन का होना, larynx से ब्लड का आना या ब्लडी स्प्यूटम का आना. सही है बच्चों. वेरी फर्स्ट थिंग इज़ द हॉर्सनेस. हॉर्सनेस इज़ द रफनेस ऑफ द वॉइस. देखो बेटा, ये यहाँ से लेके यहाँ तक आपका larynx है, इसके तीन हिस्से हैं, एपिग्लोटिस, ग्लोटिस. ग्लोटिस में वोकल कॉर्ड्स मौजूद हैं, ये हाइपोग्लोटिस और ये नीचे ट्रेकिया है. सही है. हॉर्सनेस क्या है? इट्स द रफनेस ऑफ द वॉइस. क्यों होता है? देखो, अगर larynx में कोई एबनॉर्मेलिटी है, ऐसी एबनॉर्मेलिटी जिसकी वजह से जो साउंड वेव्स बन रही हैं आपके वोकल कॉर्ड से हवा के पास होने की वजह से, साउंड वेव्स की जो इंटेंसिटी है, उनकी जो पीरियोडिसिटी है, उसमें किसी किस्म की वेरिएशन आ जाए, तो larynx में कोई ऐसी एबनॉर्मेलिटी है जिसकी वजह से साउंड वेव्स की इंटेंसिटी और पीरियोडिसिटी वेरिएट कर गई है, तो आवाज़ बड़ी रफ हो जाती है. कैसे? I developed hoarseness. I am a teacher. Just like this. How rough the voice is. You can see how rough the voice is. This is the hoarseness. ऐसी बीमारी larynx के अंदर जिसकी वजह से क्या हो, जो साउंड वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं उनकी इंटेंसिटी और उनकी जो पीरियोडिसिटी है उसके अंदर वेरिएशन आ जाए. लेट्स टॉक अबाउट द पैथोफिजियोलॉजी. लुक व्हाट हैपेंस इज, नॉर्मल प्रोडक्शन ऑफ द वॉइस के लिए वोकल कॉर्ड्स शुड बी एबल टू अप्रॉक्सीमेट प्रॉपरली. हाँ, जब दो वोकल कॉर्ड आपस में अप्रॉक्सीमेट करते हैं तो साउंड वेव्स प्रोड्यूस होती हैं. सही है बच्चों. उसके लिए चाहिए कि जो आपके जो वोकल कॉर्ड्स हैं उनका प्रॉपर साइज़ हो और वो स्टिफ हों और उनमें वाइब्रेट होने की एबिलिटी होनी चाहिए. जब यहाँ से हवा गुज़रे तो दो वोकल कॉर्ड्स आपस में वाइब्रेट करें. सही है. नॉर्मल वॉइस प्रोडक्शन के लिए चाहिए है कि जब यहाँ से हवा गुज़रे, एयर कॉलम पास हो, तो वोकल कॉर्ड्स में अप्रॉक्सीमेट होने की, करीब होने की सलाहियत होनी चाहिए. वोकल कॉर्ड स्टिफ होने चाहिए, वोकल कॉर्ड एक दूसरे को टच करने चाहिए, वाइब्रेट करने चाहिए. सही है. लॉस ऑफ अप्रॉक्सीमेशन इज सीन इन केस ऑफ द वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, फिक्सेशन ऑफ द क्रिकोएरिटेनॉइड जॉइंट और एनी अदर लेयन बिटवीन द कॉर्ड्स. ठीक है. सो या देखो, नॉर्मल वॉइस कैसे प्रोड्यूस हो रही है? जब यहाँ से एयर कॉलम पास होती है तो एयर कॉलम के पास होने से क्या होता है, वोकल कॉर्ड अप्रॉक्सीमेट करते हैं, वाइब्रेट करते हैं और वोकल कॉर्ड स्टिफ होते हैं. ठीक है. अगर ये चीज़ें ना मौजूद हों वोकल कॉर्ड के अंदर, जैसे कि वोकल कॉर्ड के अंदर आपस में अप्रॉक्सीमेट होने की सलाहियत ना हो, वाइब्रेट होने की सलाहियत ना हो, वोकल कॉर्ड जो है स्टिफ ना हो, ये सारी चीज़ें ना हो, वोकल कॉर्ड बहुत लूज़ हो, लैक्स हो, अगर ये सारी क्वालिटीज़ मौजूद नहीं है वोकल कॉर्ड में, तो इट विल लीड टू द हॉर्सनेस ऑफ द वॉइस. कौन कौन सी चीज़ें चाहिए? एक तो वोकल कॉर्ड आपस में अप्रॉक्सीमेट करे, वाइब्रेट करे, उस वोकल कॉर्ड की साइज़ जो है वो सूटेबल होनी चाहिए. ठीक है, जो आइडियल साइज़ होती है. लॉस ऑफ अप्रॉक्सीमेशन किन कंडीशंस में देखने को मिलती है? वोकल कॉर्ड पैरालिसिस में. क्रिकोएरिटेनॉइड जॉइंट की फिक्सेशन, यानी कि वो मूव ना करें, और एनी लेयन प्रेजेंट बिटवीन द कॉर्ड्स. ठीक है. इसकी वजह से भी वोकल कॉर्ड्स आपस में अप्रॉक्सीमेट नहीं कर पाते. जाहिर सी बात है, दो वोकल कॉर्ड्स के बीच में अगर कोई मैस मौजूद होगा तो दो वोकल कॉर्ड आपस में अप्रॉक्सीमेट, जाहिर सी बात है, नहीं कर पाएंगे. साइज एंड द स्टिफनेस ऑफ द वोकल कॉर्ड में चेंज ड्यू टू पैरालिसिस ऑफ द वोकल कॉर्ड्स, एडीमा ऑफ द वोकल कॉर्ड, ट्यूमर और फाइब्रोसिस विद इन द वोकल कॉर्ड्स और द पार्शियल सर्जिकल एक्सिजन ऑफ द वोकल कॉर्ड्स. ठीक है. And number 3 thing, the cords are unable to vibrate properly in what conditions? Edema, congestion of the vocal cord, submucosal hemorrhage, nodule, polyp का होना, ट्यूमर का होना वोकल कॉर्ड के अंदर. सही है बच्चों. तो अब मैं दोबारा इस बात को थोड़ा सा रिकैप करता हूँ कि नॉर्मल वॉइस प्रोड्यूस करने के लिए क्या चाहिए है कि वोकल कॉर्ड आपस में अप्रॉक्सीमेट करें, यानी कि करीब आएँ. सही है. पहली बात, नॉर्मल वॉइस प्रोड्यूस करने के लिए वोकल कॉर्ड का जो साइज़ है वो सूटेबल होना चाहिए और उसमें स्टिफनेस होनी चाहिए वोकल कॉर्ड के अंदर. वो वोकल कॉर्ड बहुत लूज़ ना हो.
नॉर्मल वॉइस प्रोड्यूस करने के लिए वोकल कॉर्ड जो है वो वाइब्रेट प्रॉपरली करने चाहिए हैं। जब ये तीनों चीज़ें नहीं होंगी तो हॉर्सनेस ऑफ वॉइस होगी। ये तीनों चीज़ें क्यों नहीं होंगी? लाइक किन कंडीशंस में वोकल कॉर्ड अप्रॉक्सीमेट नहीं कर पाते? ये रही पैरालिसिस में, फिक्सेशन ऑफ द क्रिकोएरिटेनॉइड जॉइंट में। किन कंडीशन में साइज़ और स्टिफनेस अल्टर होती है वोकल कॉर्ड की? पैरालिसिस ऑफ वोकल कॉर्ड में, एडिमा में, ट्यूमर फाइब्रोसिस में। किन कंडीशन में जो आपका ट्यूमर जो वोकल कॉर्ड से वो वाइब्रेट नहीं कर पाते? सब मिकोजल हेमरेज अगर हो, वोकल कॉर्ड के अंदर नोड्यूल हो, पॉलिप हो, ठीक है, तो ये कंडीशन से। नाउ the etiology of the hoarseness. Hoarseness can be acute, that is the less than few weeks. It can be chronic, that is more than few weeks in duration. Causes of acute hoarseness causes of acute hoarseness can be acute inflammations, trauma, sudden paralysis of the vocal cord and all. जैसे कि acute laryngitis, laryngeal diphtheria, acute laryngotracheobronchitis। सही है, ये तीनों जो इन्फेक्शंस हैं, इन्फ्लामेशन है, वो लैरिंग्स को इन्वॉल्व कर रही हैं। लैरिंग्स के अंदर इन्फेक्शन होगा, इन्फ्लामेशन होगी, कंजेशन और एडिमा होगी। और आपको मैंने बताया कि एडिमा की वजह से साइज़ और स्टिफनेस साइज़ ख़राब हो जाता है वोकल कॉर्ड का। एडिमा की वजह से कॉर्ड्स जो है वो वाइब्रेट प्रॉपरली नहीं कर पाते कंजेशन की वजह से। तो अगर किसी पेशेंट को ये इन्फेक्शन डेवलप होता है तो क्या होगा? कंजेशन और एडिमा होगी इन्फ्लामेशन की वजह से। और कंजेशन और एडिमा की वजह से क्या प्रॉब्लम्स होते हैं? ये रहे, देखो, कंजेशन की वजह से कॉर्ड्स वाइब्रेट प्रॉपरली नहीं कर पाते। एडिमा की वजह से साइज़ और स्टिफनेस में वेरिएशन आ जाती है वोकल कॉर्ड के। सही है बच्चों। इसके अलावा एक्यूट हॉर्सनेस ट्रॉमा की वजह से भी हो सकती है। ट्रॉमा कैसे हो सकता है? लैरिंग्स का, फॉरेन बॉडी इन द लैरिंग्स, इरिटेंट फ्यूम्स इनहेल करने की वजह से भी लैरिंग्स का ट्रॉमा हो सकता है। कट थ्रोट की वजह से भी ट्रॉमा हो सकता है। कोई इंस्ट्रूमेंट पास कर किया आपने लैरिंग्स में, तो उस इंस्ट्रूमेंट ने लैरिंग्स को ट्रामाटाइज़ कर, जैसे कि खास करके एंडोट्रेकियल ट्यूब जब आप पास करते हो लैरिंग्स के थ्रू, तो लैरिंग्स को वो डैमेज कर सकती है। ठीक है, एक्सटर्नल इंजरी टू द लैरिंग्स। एंड मेन चीज़ है द वोकल अब्यूज़, टीचर्स के अंदर, या फिर जो ज़्यादा बोलते हैं, ज़ोर से बोलते हैं, तो उनमें वोकल अब्यूज़ होती है और उनके वोकल कोड ज़्यादा बोलने की वजह से ख़राब हो जाते हैं। ठीक है, ज़्यादा बोलना, तेज़ बोलना इज़ द वोकल अब्यूज़ बेटा। ठीक है, तो इस वजह से इन्फ्लामेशन, ये सारी चीज़ें आप नोटिस करो, चाहे वोकल अब्यूज़ हो, फॉरेन बॉडी हो, इनहेलेशन हो, सारी चीज़ें इन्फ्लामेशन कराती हैं वोकल कॉर्ड के अंदर। इन्फ्लामेशन से क्या होगा? कंजेशन और एडिमा। कंजेशन से क्या होगा? वोकल कॉर्ड वाइब्रेट नहीं करेगा। एडिमा से क्या होगा? वोकल कॉर्ड का साइज़ में चेंजेस आ जाएंगे। साइज़ में चेंज आ गया, वाइब्रेट नहीं कर पा रहा, क्या होगा? हॉर्सनेस होगी, सिंपल। और उसके अलावा सडन पैरालिसिस ऑफ द वोकल कॉर्ड। पैरालिसिस हो जाएगी वोकल कॉर्ड की, तो वो आपस में अप्रॉक्सीमेट नहीं कर पाएंगे। सही है बच्चों। एंड द पैरालिसिस ऑफ द वोकल कॉर्ड्स कैन बी सीन इन द ऑपरेशन लाइक थायरॉइडेक्टमी। सही है। एंड द पैरालिसिस ऑफ द वोकल कॉर्ड्स कैन बी सीन इन केस ऑफ द रिकरेंट लैरिंजियल नर्व का ट्रॉमा, राइट। इट कैन बी सीन इन अदर न्यूरोलॉजिकल कंडीशन लाइक द सेरिब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट। सही है बच्चों, इस तरीके से बस इसको यहीं तक रखो। उसके बाद आ जाओ क्रॉनिक हॉर्सनेस के कॉजेज़। Chronic hoarseness may be due to the congenital causes, chronic inflammation, trauma and all. Congenital causes like laryngeal web, congenital paralysis of the larynx, congenital cyst and the tumors in the larynx, they all can lead to the hoarseness. ठीक है। Chronic inflammations of the larynx like chronic laryngitis, laryngeal TB, syphilis, ये सारी इन्फ्लामेटरी कंडीशंस हैं। तो लैरिंग्स के अंदर क्या होगा? कंजेशन एडिमा होगी। कंजेशन एडिमा होगी तो हॉर्सनेस होगी। क्रॉनिकली ट्रॉमा का होना, जैसे कि ज़्यादा बोलने की वजह से वोकल नोड्यूल्स बन जाते हैं। वोकल अब्यूज़ की वजह से, बहुत ज़्यादा बोलने की वजह से वोकल कॉर्ड के अंदर नोड्यूल बन जाते हैं, और दिस इज़ द क्रॉनिक कंडीशन सर, एक्चुअली अ ट्रॉमा। उसके अलावा इंट्यूबेशन ग्रेनुलोमा, ईटी ट्यूब पास करने की वजह से, ट्रॉमा की वजह से ग्रेनुलोमा बन जाते हैं, जो कि क्रॉनिकली स्टे करते हैं और वो हॉर्सनेस कराते हैं। क्रॉनिक वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, ठीक है। लैरिंजोसील, ये कुछ क्रॉनिक कॉजेस हैं जो कि क्या कराते हैं बच्चों? हॉर्सनेस कराते हैं। समटाइम्स क्या होता है? वॉइस वीक हो जाती है। इट इज़ नॉट द ट्रू हॉर्सनेस। ट्रू हॉर्सनेस इज द रफनेस ऑफ द वॉइस, नॉट द वीकनेस ऑफ द वॉइस, राइट। हॉर्सनेस इज द रफनेस ऑफ द वॉइस, जो कि एक्यूट और क्रॉनिक कंडीशन में देखने को मिलती है। डिफरेंट एक्यूट कॉजेस बताए, डिफरेंट क्रॉनिक कॉजेस की लिस्ट बताई,
वीकनेस ऑफ द वॉइस जो है ना, वीकनेस ऑफ द वॉइस वो डिफरेंट कंडीशंस में होती है. इट इज़ नॉट द हॉर्स, इट इज़ द वीकनेस ऑफ द वॉइस. मे बी टू द माइस्थीनिया ग्रेविस, मिक्साडीमा, एक्रोमेगाली, जनरल डेबिलिटी, बॉडी में जनरल डेबिलिटी, मल्टीपल डिजीजेस मौजूद हैं, उसकी वजह से होती है. सही है बच्चों, इस तरीके से. एंड द कन्वल्सन्स फ्रॉम द सीवियर इलनेस, अभी आपने किसी बहुत बड़ी बीमारी से अभी रिकवर किया है, तो आपने देखा है बहुत सारे पेशेंट होते हैं जो अभी किसी बड़ी बीमारी से रिकवर होते हैं, तो उसकी आवाज़ उनकी बड़ी थकी थकी होती है, वीक होती है. तो दैट इज़ नॉट द हॉर्सनेस, दैट इज़ द वीकनेस ऑफ द वॉइस. सही है बच्चों. हॉर्सनेस की मैनेजमेंट का क्या तरीका है? पहले तो हिस्ट्री लेते हैं बेटा, एग्जामिनेशन करते हैं, फिर इन्वेस्टिगेट करते हैं. हिस्ट्री क्वेश्चंस हॉर्सनेस के ऑनसेट एंड ड्यूरेशन, कब से है, ठीक है. एंड इफ़ द हॉर्सनेस इज़ मोर देन 3 वीक्स तो लाजमी एग्जामिनेशन और इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती है, और मेलिग्नेंसी शुड बी एक्सक्लूडेड फर्स्ट. अगर आपको 3 हफ्तों से ज़्यादा हॉर्सनेस है तो शक कहाँ जाता है कि लेरिंग्स के अंदर कोई मेलिग्नेंसी तो नहीं है, खास करके उन लोगों में जो 40 से अबव हैं. हिस्ट्री लेते हैं बेटा. पेशेंट का ऑक्यूपेशन क्या है? अगर वो टीचर हुआ, जैसे आई एम अ टीचर एंड आई बीन टीचिंग फॉर सो मेनी ईयर्स, सो मुमकिन है कि माई एवरी टाइम, ऑल द टाइम आई फील माई वोकल कॉर्ड्स आर अंडर अब्यूज़. सो ऑक्यूपेशन लाजमी है पता करना, क्योंकि लेरिंग्स के अंदर वोकल कॉर्ड होते हैं और वोकल कॉर्ड की इंजरी हो सकती है ऑक्यूपेशन रिलेटेड. सही है बच्चों. और स्मोकिंग की हैबिट्स, एडिक्शंस, प्रीवियस सर्जरी या फिर वोकल अब्यूज़ वगैरह, इस तरीके से. पेशेंट हॉर्सनेस लेके आ रहा है बेटा आपके पास, तो एग्जामिनेशन क्या करोगे आप? एग्जामिनेशन जो है इनडायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी से भी कर सकते हो, जो आइडियल मिरर आता है, इनडायरेक्ट लेरिंगोस्कोपिक मिरर. फ्लेक्सिबल लेरिंगोस्कोप भी आता है एक. ये आइडियल और फ्लेक्सिबल लेरिंगोस्कोप दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों से आप एग्जामिनेशन कर सकते हो लेरिंग्स की. सही है. नेक की करते हो आप एग्जामिनेशन, नोज़ की, चेस्ट की थॉरली एग्जामिनेशन करते हो बच्चों. सही है. इसमें इन्वेस्टिगेशन जो है वो होती है डायरेक्ट लेरिंगोस्कोप की मदद से. आप डायरेक्ट लेरिंगोस्कोप पास करते हो अंदर, लेरिंग्स में जो भी लेयन मौजूद है उससे बायोप्सी लेते हो, और फिर पता चलता है कि ये क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हॉर्सनेस हो रही है. हो सकता है कि लेरिंग्स के अंदर कोई ट्यूमर मौजूद हो, लेरिंग्स के अंदर कोई ट्यूमर मौजूद हो और उस ट्यूमर की वजह से हॉर्सनेस हो रही हो, तो आप क्या करेंगे? जाएंगे लेरिंग्स में, डायरेक्ट लेरिंगोस्कोप की मदद से उस लेयन की बायोप्सी लेंगे और फिर आप देखेंगे ओके ये ट्यूमर है, फिर ट्यूमर को आप एक्सरसाइज करेंगे. सही है बच्चों. दिस इज़ ऑल अबाउट द हॉर्सनेस. नाउ कम्स अनदर सिम्टम, दैट इज़ द स्ट्राइडर. इसको भी बताता हूँ ये क्या होता है. राइट बेटा. स्ट्राइडर इज़ नॉट द stridor is not like hoarseness. Hoarseness was the roughness of the voice. Stridor is the noisy breathing. When you breathe in or breathe out, there is noisy vowels. खड़ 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 की आवाज़ आती है when you breathe in or breathe out. आपको पता है बेटा, जब ये आपका लैरिंक्स से नीचे ट्रेकिया है, ये वोकल कॉर्ड से जब यहाँ से हवा पास करती है ना, तो बिल्कुल एक एयर कॉलम, स्मूथ कॉलम की फॉर्म में गुजरती है. लेकिन जब यहाँ से एयर फ्लो बहुत टर्बुलेंट हो जाए ना, तो फिर स्ट्राइडर होता है. सही है. एयर फ्लो टर्बुलेंट क्यों होगा? जाहिर सी बात है, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से मेनली. सही है. लेरिंग्स में या ट्रेकिया में, तो इसको स्ट्राइडर कहते हैं. स्ट्राइडर कैन बी इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी और बायफेसिक, यानी कि इंस्पायरेशन के दौरान भी या इंस्पायरेशन के दौरान होगा स्ट्राइडर, या एक्सपायरेशन के दौरान, या दोनों के दौरान. ठीक है. मोस्टली जो स्ट्राइडर होता है वो इंस्पायरेटरी इन टाइप होता है. सही है बच्चों. इस तरीके से या एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर मोस्टली क्यों होता है? जब प्रॉब्लम ट्रेकिया में हो या ब्रोंकाई में हो, खास करके थोरेसिक ट्रेकिया और मेन ब्रोंकाई में. सही है बच्चों. और जो बायफेसिक स्ट्राइडर होता है वो सब ग्लोटिक एंड सर्वाइकल ट्रेकियल लेयंस में होता है. सही है. इस तरीके से. क्या कहा मैंने ये कहा कि चलो यहाँ बना देते हैं, ये आपका लैरिंग से ये ट्रेकिया है. सही है. ये लैरिंग से ये ट्रेकिया है. दिस इज़ द एपिग्लॉटिस, दिस इज ग्लॉटिस, दिस इज़ द हाइपोग्लॉटिस, सब ग्लॉटिस जिसको हम कहते हैं, ये ट्रेकिया है. स्ट्राइडर कैन बी इंस्पायरेटरी, इंस्पायरेशन के दौरान. स्ट्राइडर कैन बी एक्सपायरेटरी, एक्सपायरेशन के दौरान. कैन बी बायफेसिक, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन दोनों के दौरान. सही है. अच्छा. एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर कब होता है? जब स्टेनोसिस, ऑब्स्ट्रक्शन या प्रॉब्लम कहाँ पर मौजूद हो? जब प्रॉब्लम ट्रेकिया में, खास करके ऊपर वाला सर्वाइकल ट्रेकिया होता है, नीचे वाला थोरेसिक ट्रेकिया होता है, इसके नीचे ब्रोंकाई होते हैं. सही है. अगर प्रॉब्लम ब्रोंकाई में है या थोरेसिक ट्रेकिया में है ना, तो फिर होता है एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर. और बायफेसिक स्ट्राइडर कब होता है? जब प्रॉब्लम कहाँ पे हो? सर्वाइकल ट्रेकिया में या फिर
सब ग्लोटिक रीजन में। तो फिर कौन सा स्ट्राइडर होता है? कौन सा स्ट्राइडर होता है? बायफेसिक स्ट्राइडर होता है। लेकिन ना बायफेसिक स्ट्राइडर कॉमन है, ना बायफेसिक स्ट्राइडर कॉमन है, ना फिर एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर कॉमन है। कौन सा स्ट्राइडर कॉमन है? इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर जो है ज़्यादा कॉमन होता है। स्ट्राइडर में भी इंस्पायरेटरी, एक्सपायरेटरी या बायफेसिक। लेरेंजियल स्ट्राइडर मोस्टली इंस्पायरेटरी होता है। एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर के लिए प्रॉब्लम कहाँ पर होता है? थोरेसिक ट्रेकिया या ब्रोंकाई में। बायफेसिक स्ट्राइडर के केस में प्रॉब्लम जो है सबग्लोटिक रीजन या सर्वाइकल ट्रेकिया में होता है। कुछ कॉजेस आपको याद रखने पड़ेंगे बेटा स्ट्राइडर के, चिल्ड्रन के अंदर भी और एडल्ट्स के अंदर भी। चिल्ड्रन के अंदर स्ट्राइडर के कॉजेस कुछ कंजेनाइटल कॉजेस, एक्यूट इन्फ्लेमेशन और कुछ और चीज़ें। कंजेनाइटल कॉजेस जिसकी वजह से स्ट्राइडर हो सकता है बच्चों के अंदर लेरिंगोमलेशिया, सही है, लेरेंजियल वेब्स। लेरिंगोमलेशिया ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके जो लेरेंजियल टिश्यू होता है वो बड़ा सॉफ्ट और फ्लॉपी हो जाता है। नॉर्मली आपके वोकल कॉर्ड्स और जो लैरिंग्स की वॉल होती हैं बड़ी स्टिफ होती हैं, लेकिन लेरिंजोमलेशिया ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके वोकल कॉर्ड्स और लैरिंग्स बड़ी सॉफ्ट, बड़ी फ्लॉपी, हिलती डुलती हो जाती है। अगर लैरिंग्स के अंदर वेब्स मौजूद हैं तो भी हवा का फ्लो टर्बुलेंट हो जाएगा और आपको स्ट्राइडर होगा। कंजेनाइटली सिस्ट मौजूद है, ट्यूमर मौजूद है लैरिंग्स के अंदर, या फिर सब ग्लोटिक रीजन में स्टेनोसिस है, वोकल कॉर्ड पैरालाइज्ड हैं, तो इस केस में ये कंजेनाइटल कॉजेस है सारे जिसमें बच्चों के अंदर जिसमें आपको स्ट्राइडर देखने को मिल सकता है। एक्यूट इन्फ्लामेटरी कंडीशन जिसकी वजह से स्ट्राइडर देखने को मिलता है बच्चों में, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस, एक्यूट लेरेंजाइटिस, पूरे लेरिंग्स की इन्फ्लामेशन, ये सिर्फ एपिग्लोटिस की इन्फ्लामेशन, ठीक है। इसके अलावा एक्यूट LTB दैट इज़ द लेरिंगो ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस जिसमें तीनों जगहों की इन्फ्लामेशन होती है। लेरिंग्स का डिप्थेरिया और रेट्रोफेरिंजियल एप्सिस, ऐसा एप्सिस जो कि फेरिंग्स के पीछे बनता है, ये सारे एक्यूट इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर्स हैं। ये सारे एक्यूट इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर्स हैं जो कि बच्चों के अंदर स्ट्राइडर कराते हैं। बच्चों के लेरिंग्स के अंदर फॉरेन बॉडी चली गई, स्ट्राइडर हो सकता है। या फिर एक कंडीशन होती है जो बच्चों में होती है, लेरेंजियल पेपिलोमाटोसिस, लेरिंग्स की वॉल में पेपिलोमा बनते हैं। इन पेपिलोमा के बनने की वजह से भी बच्चों में स्ट्राइडर होता है, या लेरिंग्स की इंजरीज में भी स्ट्राइडर हो सकता है। एडल्ट्स के अंदर इन्फ्लामेटरी कॉजेस में जैसे कि लेरिंग्स का TB, माय गुडनेस, लेरिंग्स के TB के अलावा रेट्रोफेरेंजियल एप्सिस, पैराफेरेंजियल एप्सिस, इन दोनों का अलग चैप्टर है बेटा, मैं डिस्कस करूंगा। रेट्रोफेरेंजियल एप्सिस इज द प्रेजेंस ऑफ एप्सिस पोस्टीरियर टू द फेरिंग्स। पैराफेरेंजियल एप्सिस इज द प्रेजेंस ऑफ एप्सिस इन द लेटरल वॉल्स ऑफ द फेरिंग्स, ठीक है। एक्यूट एंड क्रॉनिक लेरिंजाइटिस, तो ये सारी इन्फ्लामेटरी कंडीशंस हैं लैरिंग्स की जो कि एडल्ट्स के अंदर क्या करा सकती हैं? स्ट्राइडर करा सकती हैं। ट्रॉमा से भी स्ट्राइडर हो सकता है। ट्रॉमा लैरिंग्स का कैसे हो सकता है? फॉरेन बॉडी की वजह से सॉरी बेटा, फॉरेन बॉडी की वजह से, कट थ्रोट की वजह से, इसके अलावा बेटा वोकल कॉर्ड पैरालिसिस की वजह से, एंड ट्रॉमा में बी ड्यू टू द इनहेलेशन ऑफ द इरिटेंट फ्यूम्स, राइट। और कुछ और काजेस हैं बेटा एडल्ट्स के अंदर जिसकी वजह से स्ट्राइडर हो सकता है, जैसे कि compression of the larynx or trachea from outside by a large thyroid goiter, thyroid gland carcinoma, mediastinal tumor। आपको सारी चीज़ें ना भी याद हो ना तो इनमें से कुछ कुछ बातें भी, कुछ कुछ कॉजेस भी याद हो जाए ना तो वो इनफ है, सही है। स्ट्राइडर का पेशेंट है, चिल्ड्रन भी हो सकता है, एडल्ट भी हो सकता है। मैनेज कैसे करोगे? हिस्ट्री टेकिंग, ऑनसेट पूछोगे स्ट्राइडर का, कितने वक्त से, ड्यूरेशन पूछोगे, और रिलेशन टू फीडिंग, फीडिंग के साथ क्या रिलेशन है स्ट्राइडर का, उस दौरान अफेक्ट होती है, स्ट्राइडर नहीं होता। साइनोटिक स्पेल्स, यानी कि स्ट्राइडर की वजह से सांस लेने में तकलीफ़ तो नहीं होती, और सांस लेने में तकलीफ़ होती है तो पूरी बॉडी साइनोस तो नहीं हो जाती। आपके मुंह के अंदर गलती से कोई फॉरेन बॉडी तो नहीं चली गई थी। लेरिंजियल ट्रॉमा की हिस्ट्री तो नहीं है, ठीक है। एक्सपायरेशन करोगे, ठीक है। और जब एग्जामिनेशन, देखो स्ट्राइडर मोस्टली क्यों होता है पता है? जितने भी कॉजेस हमने डिस्कस किए ना चिल्ड्रन के अंदर, एडल्ट्स के अंदर, वो सारे कॉजेस ऑब्स्ट्रक्शन करा रहे थे। जब लेरिंग्स और ट्रेकिया की, देखो यहाँ पे मैंने बताया था ना, ये पूरा लेरिंग्स है, ये ट्रेकिया है, ये बेटा पूरा लेरिंग्स है और ट्रेकिया है। ऑब्स्ट्रक्शन होगी ना तो ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से एयर फ्लो टर्बुलेंट होगा और स्ट्राइडर होगा। तो आप एग्जामिनेशन में ढूंढोगे कि ऑब्स्ट्रक्शन कहाँ है, ठीक है।
अगर लेट सपोज हाइपोग्लॉटिस में सबग्लॉटिस के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो यहाँ से एयर फ्लो टर्बुलेंट होगा और स्ट्राइडर होगा, सही है। तो क्योंकि जो स्ट्राइडर का पेशेंट होता है उसमें हमेशा आपको ऑब्स्ट्रक्शन मिलती है, तो जाहिर सी बात है पेशेंट को रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस भी होगा, क्योंकि हवा का यहाँ से पास होना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इस ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से, तो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस भी होगा, ठीक है। बाकी थ्रोट की एग्जामिनेशन करेंगे एपिग्लॉटिस की, सही है, या एग्जामिनेशन ऑफ द थ्रोट स्पेशली इन केसेस ऑफ एपिग्लोटाइटिस, एंड दैट्स इट बेटा। तो कुछ हिस्ट्री क्वेश्चंस एग्जामिनेशन के अंदर जो मेन पर्पज़ है आपका, दैट या वेदर द स्ट्राइडर इज इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी और बाइफेसिक, ये मालूम करेंगे। उसके अलावा या ऑब्स्ट्रक्शन इज़ द मेन रीज़न बिहाइंड द स्ट्राइडर, थ्रोट की एग्जामिनेशन करते हैं अगर एपिग्लोटाइटिस इज़ द रीज़न बिहाइंड द ऑब्स्ट्रक्शन एंड द स्ट्राइडर, ठीक है। इस तरीके से इन्वेस्टिगेशन बेटा डायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी की मदद से, सही है बच्चों, डायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी की मदद से। बाकी CT MRI और प्लेन एक्सरे का भी रोल होता है, क्योंकि इससे आपको दिख जाएगा कि एग्जैक्टली कहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है, ट्रेकिया में या लेरिंग्स में, और लेरिंग्स में भी कहाँ पे, जिसकी वजह से स्ट्राइडर हो रहा है। लास्टली कम्स द डिस्निया बेटा। डिस्निया हैज़ द डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग ड्यू टू द नैरोइंग ऑफ द ल्यूमन ऑफ द लेरिंग्स एंड ट्रेकिया, नथिंग डिफ़िकल्ट, राइट। और जाहिर सी बात है ऑब्स्ट्रक्शन होगी तो फिर स्ट्राइडर भी होगा। ऑब्स्ट्रक्शन होगी लेरिंग्स और ट्रेकिया में तो डिस्निया के साथ साथ स्ट्राइडर भी तो होगा ना, यही बात मैंने पीछे भी कही थी। तो जो कॉसेस स्ट्राइडर के थे वही कॉसेस डिस्निया के होंगे, क्योंकि स्ट्राइडर ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होता है और डिस्निया भी ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होती है, तो जो कॉसेस स्ट्राइडर के होंगे वही कॉसेस डिस्निया के होंगे। लास्ट थिंग इज़ द पेन इन द लेरिंग्स, ये बड़ी लेस फ्रीक्वेंट सिम्टम है। एक्यूट लेरिंजाइटिस, लेरिंग्स के कार्टिलेज की पेरिकॉन्ड्राइटिस, एक्यूट एपिग्लोटाइटिस, लेरिंग्स की इंजरी फॉरेन बॉडी लेरिंग्स में, लेरिंग्स का TB, इन कंडीशंस में आपको लेरिंग्स के अंदर दर्द होगा। ब्लीडिंग फ्रॉम द लेरिंग्स या ब्लड स्टेन्ड स्प्यूटम किन कंडीशंस में देखने को मिलता है? अगर लेरिंग्स के अंदर कैंसर है तो ब्लीडिंग होती है। लेरिंग्स के अंदर खास करके अगर हेमेंजियोमा है तो उसकी ब्लड वेसल तो फटती हैं तो ब्लीडिंग होती है। लेरिंग्स के TB में ब्लड स्टेन्ड स्प्यूटम आता है। लेरिंग्स की इंजरी में ब्लीडिंग होगी। अगर लेरिंग्स में फॉरेन बॉडी है तो वाल को वो नेक्रोस करेगी, वाल को तोड़ेगी, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होगी। एंड दैट्स ऑल अबाउट बेटा दिस चैप्टर। एंड या थैंक यू सो मच बेटा, क्लास डिसमिस्ड।